मेरे स्पीति आने के बहुत सारे वजह में से ये एक वजह है। इट शुड बी लाइक पिन ड्रॉप साइलेंस। यहाँ आप आ रहे हो तो आपको ये तो दिमाग में रखना पड़ेगा कि पीछे साइड से ज्योति भाई बोल रहे एक साउंडस्केप हम लोग लेने वाले हैं। हेलो एवरीवन, अनदर डे एट स्पीति। तो अभी बज रहे सुबह के 10:30 और अभी टाइम हुआ है ब्रेकफास्ट का। आज के मेन्यू में है ब्रेड टोस्ट, और ये देखिए बाहर के नज़ारे। तो हम लोग सुबह सुबह निकल रहे हैं थोड़ा साउंड कैप्चर करने के लिए, और हम लोग सुयश को यहाँ छोड़ के जा रहे हैं। चल सुयश, टाटा बाय। मेरे अच्छी टाटा। चले ओम भाई, चले ज्योति भाई। हम लोग हैं अभी किब्बर विलेज में स्पीति के, और आज मैं जा रहा हूँ थोड़ा कुछ एम्बियंट साउंड कैप्चर करने के लिए। यहाँ क्या है ना, ऑक्सीजन थोड़ा कम है, इस थोड़ी बात करने में तकलीफ़ होती है। मेरे स्पीति आने के बहुत सारे वजह में से ये एक वजह है, साउंड। मैं आया हूँ यहाँ पे कुछ एम्बियंट साउंड कैप्चर करने के लिए। द साउंड ऑफ स्पीति। ओम भाई और द्युतिमान भाई के साथ, वी कॉल हिम द्युति भाई। ही इज़ अ वेरी केयरिंग, फन लविंग ह्यूमन बीइंग। ये मेरे उधर से ही है, कोलकाता से। द्युति भाई थोड़ा हाय बोल दो। तो बेसिकली हम लोग थोड़ा ब्रेक लेके चल रहे हैं यहाँ से। ओम भाई को देख के हटना। ओम भाई प्रो है, प्रो। अभी ये प्रो हो गए, प्रो से भी ऊपर है। हम लोग एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जाएंगे जहाँ से हम लोग सराउंड विंड का एम्बियंस कैप्चर करने वाले हैं। बहुत टफ जॉब है ये देखिए हम लोग कहाँ से आ रहा है, वहाँ से चलता हुए। आप देख रहे हो क्या खूबसूरत नज़ारा है। ये क्या है द्युति भाई? स्तूप, मोन्यूमेंट, किब्बर का एक मोन्यूमेंट है ये। आप बस व्यू एंजॉय करो, क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। कैसा लगता है ये देखो आप लोग, किब्बर विलेज, स्पीति का खूबसूरत किब्बर विलेज। क्या खूबसूरत है ना, सो ब्यूटीफुल। चलो कुंदी जाए बोलो। हम लोग अब थोड़ा सीधे जाने वाले उस तरफ। यहाँ से एक साउंड का स्केप लेंगे हम लोग। हाँ, और वहाँ से जहाँ ओम भाई ले जाए, हाँ, वहाँ से एक पीछे साइड से ज्योति भाई बोल रहे एक साउंडस्केप हम लोग लेने वाले हैं। और थोड़ा सामने जाके एक प्लेस है, हवाएं भी चल रही है, हवाएं सुर है, हवाओं में एक सुर है। यस। ओम भाई ठंड कैसा आज को? हम तो मीठा है, मीठा ठंड है ना। ओम भाई हम लोगों का
कुक है, बहुत ही लाजवाब टेस्टी खाना बनाते हैं, बहुत टेस्टी। आज ओम भाई ने हम लोगों को ब्रेकफास्ट में खिलाया एग टोस्ट, ब्रेड अंडा ब्रेड या ब्रेड अंडा, आप कुछ ही बोल सकते हो, ब्रेड ऑमलेट, सॉरी ब्रेड ऑमलेट खिलाया और साथ में चाय। आहा, यही एनर्जी है जिसकी वजह से हम लोग भी चल पा रहे हैं इतनी दूर पैदल, लो ऑक्सीजन में भी। हाँ। गाड़ी आ रहा है, साइड में हाँ पड़ेगा। कार आ रहा है, हम लोग तो साइड हो जाते हैं। कहाँ तक जा रहे हैं हम लोग? ओके तो टेम्परेचर भी -8 से 11 के बीच में। -7 से 11, 8 से 11। ओम भाई बोल रहे हैं टेम्परेचर -8 से 11 के बीच में। रात तक तो शायद 15-16 हो जाएगा। टफ लाइफ है यहाँ पे। कमरे के अंदर पानी की बोतल जाम हो जाएगी। हाँ, कमरे के अंदर पानी की बोतल पूरा जम जाती है, बर्फ जम जाती है अंदर। ये देखो, स्वर्ग कभी देखा है? ये है स्वर्ग। कुछ दिन तो गुजारिए स्पीति में। जरूर आइए किब्बर में, जरूर आइए किब्बर में। देख रहे हो आप नज़ारा, क्या खूबसूरत। द एम्बियंस इट्स सो अमेजिंग, सो ब्यूटीफुल। अरे मुझे छोड़ के जा रहे हैं, ज्वाइन करता हूँ। साउंड का काम चल रहा है। व्यू देखो यहाँ पे, शांति का जो साउंड है, शांति का भी एक साउंड होता है जो BQI अभी कैप्चर कर रहा है। ये हम लोग वी आर कैप्चरिंग द साउंड ऑफ स्पीति। हम लोग एम्बिएंट साउंड कैप्चर कर रहे हैं। वहाँ पीछे मैंने माइक सेट कर दिया है, थोड़ा धीरे बोलना पड़ रहा है क्योंकि वो साउंड कैप्चर कर लेगा। तो ये एक प्रोजेक्ट वर्क है जिसकी वजह से हम लोग ये साउंड को कैप्चर कर रहे हैं। एक स्पॉट का साउंड कैप्चर हुआ अभी हम लोग जा रहे हैं एक और स्पॉट में साउंड कैप्चर करने को। मैं, द्युतिमान भाई एंड ओम भाई, लेट्स गो। जैसा कि आप लोगों को बताया मैंने, मेरे स्पीति आने की बहुत सारी वजह में से एक है साउंड। अच्छा, चलते चलते बात करते हैं। तो आज हम लोगों ने 2-3 लोकेशन का साउंड कैप्चर किया। बहुत ही प्यारा, बहुत ही मीठा साउंड। काफ़ी फ्रूटफुल डे था आज, काफ़ी पेशेंस लगता है। तो अभी दोपहर के 2 बज रहे, हम लोग जा रहे हैं अपने होम स्टे
घर की तरफ। हाँ, अभी देखते हैं, खाना पीना भी बनेगा, कुछ खा पी लेते हैं। वैसे तो ब्रेकफास्ट करके निकले थे। वो देखिए ओम भाई हमारा कुक और द्युति मैन, हम सब जा रहे हैं सीधे अपने घर की तरफ। सांस फूल रही है। ऑक्सीजन ऑक्सीजन, इट्स ऑल अबाउट ऑक्सीजन। यहाँ आप आ रहे हो तो आपको ये तो दिमाग में रखना पड़ेगा कि प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। मोटे मोटे ग्लव्स, हाइकिंग शूज़, कुछ ऐसे वाले हाइकिंग शूज़, हाइकिंग पैंट्स, ये सब पहनना बहुत ज़रूरी है। तीनों लाल काला पीला हो गए। बड़ा मेहनत है यार साउंड कैप्चर करने में। यूनिट पेशेंस। आप बस रख दो सेट करके, सैंपल रेट चेक करके, और फिर आपको बहुत देर तक शांत चुपचाप बैठ के इंतज़ार करना पड़ता है। बहुत पेशेंस चाहिए होता है। इट शुड बी लाइक पिन ड्रॉप साइलेंस। बस इस ब्लॉग को आज यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं आप सबसे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।